तो हेलो गाइज, स्वागत है आपको हमारा यूट्यूब चैनल गैरेज वर्क ऑफिशियल में। तो गाइज आप देख सकते हैं हमारे पास में है प्लेजर स्कूटी। तो गाइज इसके इंजन के अंदर से बहुत ही ज़्यादा आवाज़ आ रहा है। आपको स्कूटी स्टार्ट करके दिखाते हैं। কাপড়টা সাইড করো না সাইড কাপড়টা কাপড়টা উঠাপ ওইটা देखा, इस गाड़ी के इंजन के अंदर से बहुत ही ज़्यादा आवाज़ आ रही है। तो सबसे पहले इसके टेपिट को चेक करेंगे और टाइमिंग चेन को चेक करेंगे। तो सबसे पहले इस कवर को खोल करके बाहर निकाल लेते हैं। खोलने के लिए गाइस जो 10 नंबर के बोल्ट लगे हुए होते हैं, तो सबसे पहले वो दोनों बोल्ट को खोल लेते हैं। पहले बाहर निकाल लेंगे, उसके बाद पिस्टन को टॉप कर लेंगे, उसके बाद टेपिट एडजस्ट करेंगे। टॉप हो चुका है। तो जैसे कि गाइस आप देख सकते हैं इसकी टेपिट बहुत ज़्यादा लूज है और टाइमिंग चेन ठीक ठाक लग रहा है। तो टाइमिंग चेन को कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आप देख सकते हैं गाइस इसमें कितना ज़्यादा टेपिट लूज हो चुका है। दोनों टेपिट को प्रॉपरली एडजस्ट कर लेना है। इसी से गाइस इसकी आवाज़ बंद हो जाएगी। देखा तो मामा हमने इनलेट साइड की टेपिट को प्रॉपरली एडजस्ट कर लिया है। अब एग्जॉस्ट साइड के टेपिट को भी एडजस्ट कर लेंगे। इस करके गाइज स्कूटी गाड़ी में टेपिट ज़्यादा टाइट नहीं करना चाहिए, वरना स्टार्टिंग की समस्या आती है। जैसे कि गाइज वो प्रॉब्लम ना करे। इसके कवर लगा लेते हैं, उसके बाद आपको गाड़ी स्टार्ट करके दिखाएंगे। हम लोग के जो टाइमिंग चेन के कवर थे वो प्रॉपरली लगा दिया है। अब गाइज जो पाइप लगा हुआ है आप देख सकते हैं कवर में, तो वो पाइप को भी लगा लेना है, वरना इंजन ऑयल बाहर की तरफ निकलेगी। तो जैसे कि गाइज आप देख सकते हैं हमारा गाड़ी कंप्लीट हो चुका है। तो अब स्टार्ट करके आपको दिखाते हैं।
मुड़ो मामा मुड़ो तुम। क्या आप देख सकते हैं हमारे स्कूटी में बहुत ही अच्छी आवाज़ आ रही है। तो आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट में ज़रूर बताएं।